गुड इवनिंग माई डियर चिल्ड्रेन, आई वेलकम यू ऑल इन संस्कृति वर्चुअल क्लास ऑफ क्लास 12. सो यस्टरडे वी स्टार्टेड आवर न्यू चैप्टर दैट इज इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एंड नाउ वी आर कंटिन्यूइंग विद द न्यू टॉपिक दैट इज गैल्वेनिक सेल ऑफ द सेम चैप्टर. सो हियर यू कैन सी दैट आई हैव टेकन टू बीकर, वन ऑफ ZnSO4 एंड वन इज ऑफ CuSO4. सो in this solution you can see that I have taken two electrodes, one of zinc and one of copper. So this is compulsory that when we are putting any electrode in this solution, so we have to take the electrode of the same metal. Suppose there is ZnSO4, so we have to take electrode of Zn only, and here is CuSO4, so we have to take electrode of Cu only. So we have to connect this different solution with one thing that is called salt bridge, because if we have taken any different solution in different beaker, we have to connect it so that the flow of energy and the charges will take place. If we don't do that like this, so no reaction will take place and no change of chemical energy into electrical energy will take place. So here you can see that the place where this electrode and solution meeting at one point, ये दोनों आपस में जहाँ मिल रहे हैं, that is called electrolyte interface. What is it called? Electrode electrolyte interface. Okay, so now we are going to study one by one the things which is related to this galvanic cell. The first thing is galvanic cell is work on spontaneous reaction, means this reaction which don't have any external energy to provide it. We don't need to provide any external energy to it. Reaction will take place by themselves. This is called spontaneous reaction. So in spontaneous reaction, we yesterday studied that the chemical energy will be changed into electrical energy. अब जो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होती हैं, द वैल्यू ऑफ डेल जी विल बी नेगेटिव फॉर देम. दिस इज ऑल्सो वी हैव स्टडीड. नाउ व्हाट इज गिब्स एनर्जी? एनर्जी विच कैन बी यूज टू डू सम वर्क, मींस जो एनर्जी हम किसी यूज कर सकते हैं किसी काम को करने में, दैट इज कॉल्ड गिब्स एनर्जी. एंड गिब्स एनर्जी वैन इट्स कम नेगेटिव वैन द वैल्यू ऑफ डेल एच इज लेस दैन द वैल्यू ऑफ T del S. Del S is as an entropy here. Now in galvanic cell, spontaneous redox reactions take place. It means that one is going to be oxidized and one is going to be reduced. How will come to know like this? हमें कैसे पता चलता है और ये reaction होती कैसे है? We are knowing that this reaction is going. Suppose this two reaction is going in this cell. So what is possible? These two reactions are possible in one cell? क्या ये दोनों reaction हो सकती हैं? Come on, let's find out. You know about reactivity series. Here you can see the decreasing order of reactivity series, in which potassium on the top and the last copper is there. It means zinc is also above the copper. Copper से ऊपर होता है zinc. It means zinc can replace copper from its salt solution. So, is this possible for copper to replace zinc from its salt solution? No, this is not possible because copper is lower from the zinc. तो zinc ही क्या कर सकता है? Copper sulfate से copper को replace कर सकता है. Understood? So here we come to know that why this reaction will take place. Now what happened? कौन सी reaction होती है वो पता चल गया. Now we'll see in this reaction what is going on, because I am saying that spontaneous reaction is an redox reaction in galvanic cell. How we come to know that these are redox reaction? In 11th we studied about the oxidation state and how to find out the oxidation and reduction reaction on the basis of oxidation state. So this we have to do in here. Firstly, we take out the oxidation state of zinc here, copper, and here. So you know when the number of oxidation state
यहाँ जीरो से क्या हो रहा है, प्लस टू, इट मीन्स दे आर रिलीजिंग देयर इलेक्ट्रॉन्स, एंड व्हेन एनी एलिमेंट रिलीज देयर इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन टेक प्लेस, एंड हियर यू कैन सी प्लस टू टू जीरो मीन्स यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो रही है, बढ़ रही है, सो हियर रिडक्शन इज गोइंग ऑन. दिस वी कैन कंक्लूड विद दिस. नाउ आई एम ट्राइंग टू से दैट हाउ वी कैन कम टू नो कि वे वॉट इज एनोड एंड वॉट इज कैथोड, बिकॉज वी डोंट नो वॉट इज एनोड एंड वॉट इज कैथोड. सो वी कैन टेक आउट दिस थिंग बाय दिस फॉर्मूला ए ओ सी आर. ए ओ मीन्स जहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा होगा वो हमेशा एनोड होगा, और जहाँ रिडक्शन हो रहा होगा वो हमेशा कैथोड होगा. यू कैन सी दैट ऑक्सीडेशन इज टेकिंग प्लेस इन जिंक, इट मीन्स द एनोड इज इलेक्ट्रोड ऑफ एनोड इज जिंक, ओके, एंड रिडक्शन इज टेकिंग प्लेस इन कॉपर, तो मीन्स कैथोड इज कॉपर. नाउ वी कम टू नो दैट वॉट इज एनोड एंड वॉट इज कैथोड इन दिस गैल्वेनिक सेल. हियर कम द नेक्स्ट टर्म, दैट इज कैथोड कंटेन्स कैटायंस एक्यूमुलेट्स एंड एनोड इलेक्ट्रॉन एक्यूमुलेट्स. वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस, हियर वी स्टडी अबाउट दिस ऑल्सो. यू नो दैट जिंक इज कम्प्लीटली ट्रांसफर इट्स इलेक्ट्रॉन टू दिस इलेक्ट्रोड, जी अपने पूरे इलेक्ट्रॉन यहाँ ट्रांसफर कर रहा है. सो बिकॉज दीज इलेक्ट्रॉन्स आर निगेटिवली चार्ज, ये निगेटिव कैथोड निगेटिव चार्ज होता है, सो वॉट हैपन दीज कॉपर विल गो एंड अट्रैक्टेड, क्योंकि इनके पास प्लस टू चार्ज हैं, दे नीड इलेक्ट्रॉन्स. सो वॉट हैपन दे स्टार्ट कलेक्टिंग हेयर ऑन दिस कैथोड, ये कैथोड पे कलेक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे. दिस इज कॉल्ड द एक्यूमुलेशन ऑफ कैटाइंस, सी यू प्लस टू, सी यू प्लस टू इज एन कैटाइन, कैटाइन कभी कहाँ अट्रैक्ट होते हैं, कैथोड पर, दैट्स वाई इट इज गेटिंग कलेक्टेड ऑन कैथोड. नाउ इफ आई टॉक अबाउट एक्यूमुलेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, सो वी नो दैट दिस इज एन जिंक, ये जिंक है और ये अपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र कर रहा है, दे रहा है, और क्या बना रहा है, जेड एन प्लस टू बना रहा है, तो जेड एन प्लस टू बना के ये कहाँ आ रहा है, इन दिस सॉल्यूशन इट इज़ कमिंग बैक इन दिस सॉल्यूशन. तो जब ये सॉल्यूशन में आ रहा है तो ये यहाँ से घुलता जा रहा है, और व्हाट इज़ इट हैविंग, इसके अंदर सिर्फ क्या बज रहे हैं, माइनस टू इलेक्ट्रॉन्स, मीन्स ओनली इलेक्ट्रॉन्स आर देयर. तो हम क्या कह सकते हैं, एनोड पर हमें क्या मिलता है, वी गेट ओनली इलेक्ट्रॉन्स ऑन एनोड एंड वी गेट कैटायंस ऑन कैथोड, अंडरस्टूड. नाउ आई टोल्ड यू दैट वी हैव टू स्टडी व्हेन वन टर्म दैट इज इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोलाइट इंटरफेस, व्हाट इज इट, दैट इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड एंड इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन. सपोज आई आस्क्ड यू that this is an electrolyte interface, matlab this electrode is having another potential and this solution is also having another potential, to in dono ke potential difference ko hi hum kya bolte hain, electrode electrolyte interface, okay. Now this is of two types, reduction पोटेंशियल कैथोड एंड ऑक्सीडेशन. मीन्स अगर मैं रिडक्शन की बात कर रही हूँ तो मीन्स आई एम टेकिंग आउट द सी यू एस ओ फोर, आई एम टॉकिंग अबाउट सी यू एस ओ फोर, एंड इफ आई एम टॉकिंग अबाउट ऑक्सीडेशन सो आई एम टॉकिंग अबाउट जेड एन एस ओ फोर. इन सबको हमें देखना पड़ेगा. नेक्स्ट, वॉट इज स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इज लाइक दैट वैन वी फिक्स द रेशियो ऑफ ईच एंड एवरी थिंग. सपोज मैंने सॉल्यूशन फिक्स कर दिया, टेम्परेचर फिक्स कर दिया, और उस टाइम जो उस सेल के अंदर इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोलाइट डिफरेंस होगा उसको मैं बोलूँगी स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोलाइट इस डिफरेंस. नाउ वी ऑलवेज रिमेंबर दिस थिंग दैट एनोड हैव नेगेटिव पोटेंशियल एज कंपेयर टू सॉल्यूशन एंड कैथोड हैव पॉजिटिव पोटेंशियल कंपेयर्ड एज सॉल्यूशन. यस दिस इज ट्रू बिकॉज द एक्यूमुलेशन ऑफ कैटायन इज टेकिंग प्लेस. अब कैटायन क्या होते हैं, पॉजिटिव चार्ज, तो कैटायन जब पॉजिटिव चार्ज होते हैं तो कैथोड पर क्या मिलेंगे हमें, प्लस पॉजिटिव चार्ज मिलेंगे सॉल्यूशन से ज़्यादा. और इसी तरीके से एनायन पे क्या होते हैं, नेगेटिव इलेक्ट्रॉन, तो हमें सॉल्यूशन से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन किस पे मिलेंगे, नेगेटिव.
एनोड पर. दैट्स वाई वी कैन से दैट द एनोड हैव नेगेटिव पोटेंशियल एज कम्पेयर्ड ऑफ सोल्यूशन एंड कैथोड हैव पॉजिटिव पोटेंशियल एज कम्पेयर्ड ऑफ सोल्यूशन. हियर यू कैन सी दैट हाउ वी कैन टेक आउट द सेल पोटेंशियल ई एम एफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स. द फॉर्मूला इज ई एम एफ इक्वल्स टू इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ऑफ कैथोड माइनस इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ऑफ एनोड. एंड हाउ वी कैन रिप्रेजेंट दिस सेल. सो वी विल डिवाइड इट फर्स्टली इन टू टू पार्ट बाई द सॉल्ट विच. ये सॉल्ट विच का सिग्नेचर है. एंड विल डू वन सेपरेट पार्ट ऑफ ऑक्सीडेशन एंड वन सेपरेट पार्ट ऑफ रिडक्शन. अब इसमें यह भी इंडिकेट हो रहा है. सो वी आर टेकिंग जेड एन एज आई इलेक्ट्रोड सी यू प्लस टू एज आई इलेक्ट्रोड. और जब ये इलेक्ट्रॉन दे देता है तो हाउ इट्स कम. एंड जब ये इलेक्ट्रॉन ले लेता है तो वॉट हैपन, ये हमें पता होना चाहिए. सो वी कैन ऑल्सो राइट लाइक दिस ऑन द प्लेस ऑफ कैथोड एंड एनोड. क्योंकि राइट हैंड साइड पे कैथोड होता है और लेफ्ट हैंड साइड पे एनोड होता है, तो वी कैन इंडिकेट लाइक दिस ऑल्सो. एंड कैथोड पर हमेशा रिडक्शन होता है और एनोड पर ऑक्सीडेशन होता है, तो वी कैन राइट दिस ऑल्सो. एंड नाउ वॉट इज साल्ट ब्रिज? द ब्रिज विच इनिशिएट्स द रिएक्शन, जो रिएक्शन करवाती है, दैट इज कॉल्ड साल्ट ब्रिज. और न्यूट्रलिटी को मेंटेन रखती है, चार्ज एक्यूमुलेशन नहीं होने देती, उसको हम बोलते हैं साल्ट ब्रिज. एंड साल्ट ब्रिज इज मेड अप ऑफ पोटेशियम सॉल्ट मिक्स विद जिलेटिन एंड अगार अगार. वाई इज ऑफ पोटेशियम सॉल्ट? बिकॉज पोटेशियम इज द थिंग विच इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव दैन एनी अदर एलिमेंट. So here I'll complete with my chapter. We'll meet you soon in next class. Thank you. Take care.